पानी आना, छींके आना, खांसी और नज़ला ज़ुकाम की परफेक्ट नेचुरल रेमेडी तैयार है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। सो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग फिट होंगे, अच्छे होंगे और फाइन होंगे। व्यूअर्स, आज हम बात कर लेते हैं नज़ला ज़ुकाम क्या है। ये एक स्लो पॉइजन है। विंटर्स चल रहे हैं और विंटर्स में नज़ला ज़ुकाम का होना आम बात है। ये जब वेदर चेंज होता है तब भी कोल्ड कफ फीवर का होना, ये सब हमारी बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। पर आपके सामने हम एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जो कि 100% इफ़ेक्टिव है और लगातार यूज़ करें तो पुराने से पुराना, कितना भी पुराना नज़ला कैसा भी हो, वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। हमें क्या करना चाहिए? मैं आपके सामने एक ऐसी रेमेडी शेयर करूंगी जो 100% नेचुरल है, ऑर्गेनिक है और इसका सामान बहुत ही इजीली हमारे किचन में से ही अवेलेबल हो जाएंगे। तो व्यूअर्स, अगर हमारे नज़ला होता है तो सबसे ज़्यादा परेशानी क्या होती है? हमारा सर जो होता है बिल्कुल सुन्न सा हो जाता है। कई लोग तो कहते हैं कि हम जब कंप्यूटर पर बैठते हैं तो हमारे दिमाग पे भारीपन होता है, मेंटली अटेंशन जो होती है हमारी ख़त्म हो जाती है। कई लोग का पढ़ाई में दिल नहीं लगता है। और क्योंकि नज़ला जो है बिल्कुल बैठ जाता है, जम जाता है, क्योंकि नज़ला जो होता है ये नज़ला ज़ुकाम जो है हमारी आँखों की रोशनी पर असर करता है। और लगातार नज़ला बना रहे तो हमारे सर के बाल जो होते हैं बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं, हमारी मेमोरी वीक हो जाती है, हमारे दांत कमज़ोर हो जाते हैं और हमारे फेस का कलर कॉम्प्लेक्शन काफ़ी डाउन हो जाता है। और नज़ला ज़ुकाम, उसके बाद कफ और उसके बाद क्या दमा तक की लीड करके ले जाता है। अगर नज़ला जड़ से ख़त्म हो जाए गया तो आपको जो है एक्टिविटी जो होती है आपकी वो दुगनी तेज़ी से बढ़ जाती है और आपकी सुस्ती जो है ख़त्म हो जाती है और आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ जाती है और बॉडी स्ट्रांग होने में ये हमारी बहुत हेल्प करती है। तो आइए बनाते हैं अपनी इस रेमेडी को। इसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे मिस ना हो। सो व्यूअर्स, आइए जान लेते हैं हमें क्या लेना है। हमें सबसे पहले लेना है आलमंड्स। ये है व्यूअर्स, ये आलमंड्स लिए हैं। 10 से 11 तक के आपको आलमंड्स लेना है और इनको थोड़ी देर के लिए आपको भिगा देना है। ठीक है। अब हमें क्या लेना है? अब हमें लेना है मुनक्के हैं, इसके अंदर बीज जो होते हैं उनको निकाल दिया है, इनको रिमूव कर दिया है। ठीक है। ये थोड़ा छोटे हैं इसलिए हमने 6 लिए, आप 5 लीजिएगा। अगर इसकी साइज़ थोड़ा बड़ा हो तो आप 5 लीजिए, अगर छोटा हो तो 6 लीजिए। अब हमें लेना है हाफ टी स्पून ये दक्कनी मिर्च, इसको सफ़ेद मिर्च भी कहते हैं। ये हाफ टी स्पून लिया मैंने। 1 टीस्पून फुल खसखस लिए। ठीक है। अब हमें इन सभी को थोड़े से पानी में, बॉइल्ड वाटर में, इन सभी को, इन सारे आलमंड्स को और इनको सभी को बिल्कुल ग्राइंड कर लेना है और एक अच्छा सा थिक सा पेस्ट बना लेना है। देख सकते हैं इसको हमने इस तरह से बिल्कुल ग्राइंड कर लिया है और ये हमारी नज़ले की ज़ुकाम की परफेक्ट रेमेडी तैयार है। अब हमें इसमें क्या ऐड करना है? अब हमें इसमें लेना है हनी ऐड किया है। 1 टीस्पून फुल हनी लेना है। आप इसको अपनी मर्ज़ी से जितना भी टाइम के लिए बनाएं, इसी के अकॉर्डिंग, इसी सामान के अकॉर्डिंग आप बना लीजिए और ये आपकी परफेक्ट रेमेडी नज़ले ज़ुकाम की तैयार है। आप इसको लगातार लेते रहें तो नज़ला जड़ से ख़त्म हो जाएगा और आपका सिर दर्द नहीं होगा। नज़ले से जो होता है, आँखों से पानी नहीं आएगा, नाक से पानी नहीं आएगा, आपकी वीकनेस दूर होगी। इस रेमेडी को किसी भी एज के लोग ले सकते हैं। आपको मैंने शिफ्ट कर लीजिए इसको। और इसकी शेल्फ लाइन 10 डेज़ है। आप इसको बना के आप इसको रख लीजिए। इसकी शेल्फ लाइन 10 डेज़ है। आपका जब आपको इसको यूज़ करना हो आप इसको इस तरह से 1 टीस्पून लीजिए भर के। आप अपने एज के अकॉर्डिंग इसको और बढ़ा भी सकते हैं और बहुत छोटे बच्चों को अगर देना है तो इसकी बिल्कुल ही क्वांटिटी बहुत थोड़ी सी, बिल्कुल इतनी सी लें। आप इसको
अर्ली मॉर्निंग ले नहार मुँह। जब आप इस सबसे पहले एम्प्टी स्टमक ले और रात में बिफोर गोइंग टू बेड 1 टीस्पून भर के लेना है। और आपके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो 1 टेबल स्पून कर लेना है और इसको हल्का सा गर्म कर लीजिए, हल्का सा गर्म कर लीजिए और इसको लीजिए। ये तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है। सो व्यूअर्स, ये हमारी इफ़ेक्टिव रेमेडी तैयार है। आप इसको यूज़ करिए, इसको फीडबैक अपना ज़रूर दीजिए और इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो आप इनबॉक्स में पूछिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए। जब आज के वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ग्रेट कंटेंट के साथ। जब तक के लिए स्टे फिट, स्टे हेल्दी।